बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन। जी, आज मैं आपके साथ कोई रेसिपी नहीं शेयर करूंगी क्योंकि सर्दी के मौसम का आगाज़ है। सर्दी के शुरू में ही बहुत सारे लोग जो हैं वो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी जैसी बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ घरेलू किस्म के कुछ टोटके मैं आपके साथ शेयर कर दूँ, ताकि हम अपनी छोटी छोटी जो बीमारियां हैं ना उस पर हम खुद ही कंट्रोल पा सकें, बजाय इसके कि डॉक्टर्स के पास जाएं, मेडिसिन लें। तो सबसे पहले जो घर के देसी टोटके हैं ना, पहले हमें वो कर लेने चाहिए। तो इंशाल्लाह ताला आप ये जो तरीके हैं इस्तेमाल करें। आजमूदा टोटके हैं सारे, इंशाल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा होगा। चलें शुरू करते हैं। सर्दियों के आगाज़ में ही आपने जो सबसे पहला काम करना है वो ये है कि आपने स्टीम लेना स्टार्ट कर देनी है। जैसे ही ये अब आजकल खुश्क हवाएं चल रही हैं, स्मोक है बहुत ज़्यादा, तो आपने इस तरह से करना है कि सुबह उठकर आपने एक दफ़ा स्टीम ले लेनी है और एक दफ़ा आपने रात को सोते हुए स्टीम ले लेनी है। स्टीम लेने का जो तरीका है वो सिंपल ही है, लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा आपको चेंज करके बताऊँगी कि आपने इसमें पानी ले लेना है अपने स्टील के बर्तन में। कोशिश करें कि स्टील के खुले बर्तन में, खुले मुंह वाले बर्तन में पानी ले लें। अगर आपके पास स्टील का बर्तन नहीं है तो आप कोई दूसरा सिल्वर स्टील का या कोई भी दूसरा बर्तन ले सकते हैं। खुले मुंह के बर्तन में साफ़ पानी ले लें और आपने इसमें ना 6 या 7 पत्ते आपने इसमें इसके डाल देने हैं। ये नीम के पत्ते जो हैं ये आपने 6 से 7 अदर डाल देने, बस इससे ज़्यादा नहीं आपने डालने, ना इससे कम डालने। और इसे आपने पका लेना है, एक फ्लेम पे पकने के लिए रख देना है। जब इसका एक बॉयल आ जाएगा तो आपने चूल्हा बंद कर देना है और फिर आपने स्टीम लेनी है। मैं भी आपको बताती हूँ कि आपने किस तरह से स्टीम। देखें ये पानी हमारा पकने लग गया जो हमने स्टीम के लिए रखा था। तो आपने फ्लेम बंद कर देना है, ठीक है। और अपने ऊपर कोई टॉवल ले लें, कोई आप कपड़ा चादर ले लें और आपने बिल्कुल थोड़ा सा अपना फासला रख के ना चेहरे का, और आपने इसके साथ स्टीम ले लेनी है, ठीक है। आपने तकरीबन 3 से 4 मिनट जितना आप कर सकते हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं। यानी कि जब आपको थोड़ा पसीना आने लग जाए तो आपने उसके बाद स्टीम लेना बंद कर देनी है और अपना मुंह लपेट कर आपने थोड़ी देर के लिए लेट जाना है, रेस्ट कर लेनी है। यानी कि स्टीम लेने के फ़ौरन बाद ही आपने चलना फिरना नहीं है ज़्यादा, बस आप लेट जाएँ, थोड़ी देर रेस्ट करें और उसके बाद देखिएगा इंशाल्लाह ताला आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ये आपने दिन में 2 दफ़ा स्टीम लेनी है। आप बहुत सारी मौसमी बीमारियां जो हैं, नज़ला, ज़ुकाम, गला खराब, इससे आप इंशाल्लाह ताला बच जाएंगे। जी अच्छा, ये दूसरी जो मेरी रेमेडी है वो नज़ला ज़ुकाम के पेशेंट के लिए है, जिनको फ्लू हो जाता है बहुत ज़्यादा। उनके लिए इस तरह से है कि वो ये ले लें 3 जबे मैंने लहसुन के लिए कि मैंने बारीक चॉप कर लिए हैं। ये 1/2 इंच जो है अदरक का मैंने टुकड़ा ले लिया है। ये 1 कप के लिए मैं आपको बता रही हूँ कि 1 कप के लिए आपने ये चीज़ें लेनी है। इलायची क्योंकि छोटी सी मैंने 2 ले ली हैं, अगर बड़ी होंगी तो आपने 1 ही इलायची लेनी है। पुदीने के जो पत्ते हैं ना आपने ये इतने लेने, 3 से 4 अदर, यानी कि बहुत ज़्यादा नहीं। आपने बहुत लाइट सा कहवा बनाना है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा इंशाल्लाह। 1 कप पानी जो मैंने डाल लिया है पैन में, इसे पकने के लिए रखेंगे और जैसे ही ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं सारी चीज़ें डाल दूँगी। ये देखिए इसमें मैंने लहसुन डाल दिया है, साथ में मैंने ये अदरक का जो पीस था वो डाल दिया है इसमें। बस आपने ये सारी चीज़ों का याद रखना है कि चीज़ें आपने को बहुत ज़्यादा नहीं डाल लेनी है। ये देखें 2 छोटी इलायची डाल दी हैं और ये 3 से 4 पत्ते हमने डाल दिए हैं पुदीने के। तो इसको हमने सिर्फ 1 मिनट या 1.5 मिनट पकाएंगे, ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे इसे। 1.5 मिनट हो गया पकते हुए, बस इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे। हम फ्लेम बंद कर देंगे, इसे मैं निकाल देती हूँ। जी, ये तीसरी जो रेसिपी है, रेमेडी है, ये उन लोगों के लिए है जिनको छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं। अगर आपको सुबह उठते ही छींकें आने लग जाती हैं या खुशबू की वजह से, किसी भी वजह से, तो एक छोटी सी वो है, रेमेडी है, टोटका है। इसको ज़रूर करके देखिएगा, इंशाल्लाह ताला आपको इससे काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसके लिए करना आपने इस तरह से है कि आपने 1 कप दूध ले लेना है और आपने 3 या 5 अदद आपने काली मिर्चें साबुत ले लेनी है और आपने इसमें डाल के इसको आपने पका लेना है। 1 या 2 बॉयल आने के बाद आपने इसको पी लेना है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि इसको हमने किस तरह से रेडी करना है। इसमें मैं 3 अदद मैंने इसमें काली मिर्चें डाल दी हैं, ठीक है। 3 मैंने काली मिर्चें डाल दी हैं इसमें। इसे मैं पका लूँगी 1 मिनट, सिर्फ इसे पकाएंगे, हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे। ये 3 अदद मैंने इसमें साबुत काली मिर्चें डाल के दूध को 1-2 दफ़ा बॉयल कर लिया। इसके बाद मैंने कप में डाल दिया है।
इसमें आप चाहें तो ये देखें शहद मेरे पास खालिस है, ये आप इसमें डाल दें। लेकिन अगर आपके पास खालिस शहद नहीं है तो आप इससे अवॉइड करें, आप इसमें थोड़ी सी चीनी डालकर आप पी लें। और आपने ये पीना किस तरह से है, आपने इसे रात को सोते हुए पीना है, ठीक है। लेकिन अगर आप कभी सोते हुए भूल गए हैं पीना तो आप सुबह उठकर नहार मुँह भी इसे पी सकते हैं। ज़्यादा इफेक्टिव ये है कि आप इसे रात को सोते हुए पिए, ठीक है। लेकिन किसी वजह से अगर आप नहीं पी सकें तो आप सुबह इसे नहार मुँह लें और आपने इसे 7 दिन लेना है। 7 दिन इंशाल्लाह ताला लेने के बाद अगर आपको कोई इस तरह से एलर्जी है, छींकें आपको आ रही है, डस्ट एलर्जी है, स्मोक से है, स्मेल से है, तो इंशाल्लाह ताला आप इससे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इसके साथ एक और मेथड भी है कि ये वाली जो रेमेडी है, तरीका है, आप काली मिर्च पिसी हुई भी ले सकते हैं इसके लिए। कि अगर आपके पास साबुत मिर्च नहीं है किसी वक्त भी तो आप ये पिसी हुई मिर्च लें और आपने बिल्कुल ये देखें 1 चुटकी के बराबर आपने इसमें डाल देनी है और इसे आपने इस तरह से हल कर लेना है। ये ख़ास कर जो है, जो छोटे बच्चे जो हैं, जैसे 2-3 माह के बच्चे जो हैं या उससे बड़े बच्चे, जिन किसी को भी कोई चेस्ट की इन्फेक्शन हो जाती है, चेस्ट में बलगम वगैरह हो जाती है, तो आप उसको भी ये काली मिर्च पीस कर डाल कर दें तो इंशाल्लाह ताला बच्चे की जो चेस्ट है, जो सीना है, बच्चे की जकड़न वगैरह सीने की सारी इससे दूर हो जाएगी। लेकिन इसके लिए करना आपने इसी तरह से है कि आपने इसको कोशिश करनी है कि रात को सोते हुए आपने ये गर्म दूध जो है बच्चे को चम्मच के साथ पिला दें। अगर बड़ा बच्चा है तो वो तो कप के साथ भी पी सकता है जी। एक और भी ये घरेलू बहुत ही आजमूदा टोटका है खुश्क खांसी के लिए कि अगर आपके बच्चे को, आपको या किसी को भी खुश्क खांसी आ रही हो बहुत ज़्यादा या छींकें आ रही हों तो आपने इस तरह से करना है कि आपने 1 चम्मच आपने शहद का ले लेना है। ये बहुत ज़्यादा आजमूदा है, इससे फौरी आराम आ जाता है, ये देखें। लेकिन इसके लिए शर्त वही है कि आपका जो शहद है ना वो बिल्कुल असली होना चाहिए। और आपने बिल्कुल 1 चुटकी आपने ज़्यादा नहीं डालनी है इसमें, ये देखें इस तरह से इतनी आपने काली मिर्च पिसी हुई से डाल देनी है। इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। और जिस बच्चे को खांसी आ रही है ना उसको हमने से पिला देना है, हल्का हल्का करके चटा देना है। इंशाल्लाह दिन में 1 दफ़ा करें, 2 दफ़ा करें तो इंशाल्लाह ताला जितनी भी पुरानी खांसी होगी ना, खुश्क खांसी, इंशाल्लाह ताला उससे ठीक हो जाएगी। ये वाले जो तरीके मैंने आपको बताए हैं, अगर आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो आप इंशाल्लाह सर्दियों की बहुत सारी बीमारियों से बच जाएंगे। आप भी अपने बच्चों को भी महफूज रखें सर्दी से। दुआओं में याद रखिएगा। अच्छी लगी हो रेमेडीज़ तो ज़रूर आप इसको ट्राई कीजिएगा। आई होप सो कि आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा इंशाल्लाह ताला।